सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। मैं आपको दोस्त सच के स्ट्रेंजर हिट एंड गाइस विद दैट वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। आज हम ट्राई करेंगे हेलीकॉप्टर स्केप करने के लिए, स्पीड रन नॉट स्केप। मुझे नहीं पता यार ये गेम का क्या सीन चल रहा है। साउंड पता नहीं क्यों साउंड की स्पीड इंक्रीज़ होकर आ रही है मुझे ही आ रही है, पर पता नहीं आपको भी आएगी। मुझे आ रही है तो आपको भी आएगी ऑफ कोर्स यार, ऑब्वियस सी बात है। गाइस ओके उठ गए। ओके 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 ओके। अबे यार मेरा फ़ोन भी घटिया है एक तो। ओपो F1 है, सबसे नूबड़ी कंपनी। लाइक नूबड़ी तो नहीं कह सकता। हाँ पकड़ लो भैया, कितना टाइम लोगे। 100 दिन लगा देता है एक चीज़ पकड़ने में, पता नहीं। इसलिए मोबाइल वर्जन से मैं हेट करता हूँ। मोबाइल वर्जन यार, मोबाइल वर्जन से हेट रखता हूँ। आ जाओ जल्दी। हाँ वो क्या पता अपडेट आया हो, क्या पता अपडेट आया हो। वो आ गई आ गई आ गई। वेरी गुड, बाय, ग्रेट टाइम। ग्रैंडपा आई थिंक अभी सो ही रहा होगा, तो अपन लोग ऊपर को निकलते हैं। अपन लोग यार, मैं इतना मवाली टाइप का आदमी बन रहा हूँ, पता नहीं क्यों। गलत लैंग्वेज सीख रहा हूँ। चल भाई फेंक उधर। यू सी मी, सी यू टू भाई। हैव अ ग्रेट टाइम विद योर वाइफ। थ्रो। ओके। अरे यार ये क्या हो रहा है गेम के साथ, मुझे समझ नहीं आ रहा, सही में नहीं समझ आ रहा यार क्या सीन है गेम का। भाई किधर तो कुछ मिलेगा नहीं अपने को। इस पे ऐसे फेंक लेते हैं, देन इसको खोल दो। ओके फेंको। यहाँ पे ही है ना। ओहो हो नहीं, दोनों गायब हो गए। भाई थ्रो। ओके वंस मोर थ्रो इट वंस मोर, आई मीन टू से। gasoline can, throw it, do it, come on, do it now। आया कोई नहीं? आया ना, वहीं पे रहना। आना भी मत बेटा, बहुत मारूंगा, स्टन करना है मेरे हाथों में। काल है तुम सबका। महाकाल, काल भी नहीं महाकाल। आ जाओ। आई थिंक 30 सेकेंड्स ओवर हो गए हैं। आई थिंक क्या हो ही गए होंगे ना। हेलो मर जाओ। आप ही का वेट कर रहा था मैं इतनी देर से। ओके मिल गई अपने को एक और, वो मिल गई। ओके ओके पकड़ लो जल्दी, उठे जाने से पहले, क्योंकि ग्रैनी यहीं मरी है तो वो भी जल्दी आ रहा होगा। अबे यार इतना धीरे क्यों फेंक रहा है, मतलब इतने गलत उसमें फेंक रहा है। सही नहीं फेंक रहा, सही से नहीं फेंक रहा है यार, मतलब दूर नहीं फेंक रहा, फार डिस्टेंस पे फेंकना चाहिए। मैं ऐसे इतनी फोर्स लगाता हूँ ना, मैं फ़ोन तोड़ दूँगा किसी दिन, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा फोर्स लगाता हूँ। ओह बच गया, ध्यान नहीं था। सॉरी सॉरी, मैं चिल्ला क्यों गया। अभी यहाँ क्या कर रहा है? तेरी बुक भी ऊपर पड़ी हुई है। कोई बात नहीं, इसको इग्नोर करते हुए आगे बढ़ते हुए। हाँ अब मुझे जहाँ तक लग रहा है, मुझे जो दूसरा वाला जो पिक्चर है वो उधर मिलेगा। क्या नाम था उस जगह का? हेलो पड़े हुए हो, चाय पियोगे, खाना खाओगे? दीपक कलाल का डायलॉग। ओके ले लो से। यहाँ क्या कर रहा था? मेरा ध्यान नहीं था इस पे, मैं आगे आगे बढ़ता जा रहा था। अच्छा था इसका भी ध्यान नहीं था मेरे पे। नहीं मेरे को भी पीटता बहुत बुरी तरीके से, डंडा बजा देता खोपड़ी पे। ओके छक छक स्टन। ओ यार तो पागल वागल तो नहीं है, बता के आया कर। ओहो गलत छूट गया। अबे क्या है, पत्थर का बन गया, उसको लग नहीं रही।
मेरे शॉट्स वेस्ट हो गए और कुछ नहीं हुआ। चलो मैं भर के इसकी खोपड़ी तोड़ के आता हूँ दोबारा। ग्रैनी भी आएगी, उसको भी लुढ़का देंगे 1 मिनट के लिए। मुझे डर नहीं लगता उनसे, डर ही नहीं लगता बेटा तुमसे। खोपड़ी में गोली मारनी थी ना तेरी। हाँ भाई बोल, मरना है मर जा। नहीं मरना, तेरी विश तोड़ना चलेगी इधर। ये मेरा इलाका है, ये बिड्डा है मेरा अड्डा। चलो निकलो। लाइक ग्रैनी अभी जिंदा नहीं है तो मैं इसे भी उठा ही लेता हूँ ना। किस चीज़ का वेट कर रहा हूँ। और वो ग्रैनी उधर से कैसे आई थी पिछले गेम में, मुझे समझ नहीं आया। उसने एक बार मार भी दिया मुझे। हेली की बचती है अब अपनी, हेली की भी उठा लेता हूँ। ओके हेली की मिल गई गाइस। तो मैं क्या करता हूँ, अगर कोई तो नहीं है तो वो ये क्या हो गया कि इनको अपडेट आया क्या? कौन सी दुनिया में आ गया मैं, समझ नहीं आ रहा। अरे बेटा तो मौज कराऊंगा, आजा नचाऊंगा, देख ले। डिस्को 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 बूम, मारो, खत्म। पीओपी ले लेता हूँ अपना, पीस ऑफ पिक्चर। भाई किसी यहाँ से ग्लिच करके फेंक देंगे उधर पर जा रहे हैं, उसके पलंग के नीचे मत जाया कर यार, मेरे को बड़ा गुस्सा आता है कसम से। वो 1 मिनट इतनी जल्दी हो गया कि मैं इजी में खेल हार्ड में खेल रहा हूँ क्या मैं? आई मीन मैं हार्ड में ही खेल रहा हूँ क्या? अबे यार छट, मैं इसे जाऊँगा, मैं उधर इसे जाके करना पड़ेगा लाइक। हाँ भाई आ जाओ। ये गन गलत नहीं लगेगी बिकॉज ये मेरे हाथों में है। बुलेट गलत नहीं छूट सकती कभी भी, क्योंकि मैं इतने ज़्यादा प्रो है ना, किसी ने सोची ना होगी दादाजी। यू सी मी, आई सी यू टू रो। इसको फेंको, इसको दोबारा ले लो। और अब मैं इधर से ग्लिच करके इसको फेंक सकता हूँ, मुझे ग्लिच आती है। ओके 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 ओके। अबे भाई क्या है यार। ओके गायब हो गई, अभी नहीं जाऊँगा, फिर इसको बुला के जाऊँगा। तो मकड़ी आ गई यार, ओए ओए इसमें मूवमेंट की हुई। अपडेट आया क्या? अपडेट आया यार, देख लो साउंड कैसी आ रही है। अबे मैं चल, अबे आजा, स्टक हो गई क्या एक जगह पे? आई थिंक स्टक हो गई हो सही में। ओए नहीं हुई है, मैं अभी ऊपर ही आ रहा था। बहुत बढ़िया, बहुत तेज चल रहे हो ना। मैं भी ऊपर आ रहा था, मेरी आवाज़ सुन ली होगी। बहुत तेज हो रहे हो है ना, ज़्यादा तेज हो रहे हो। हाँ ये सारी चीज़ों को सामने को कर लो। मैं सोच रहा हूँ होली का व्लॉग बनाऊँ, पता नहीं क्यों मेरे मन में व्लॉग का भाव जग रहा है। सोच तो बहुत ज़्यादा रहा हूँ बनाऊँ, पर मैं पता नहीं हूँ बना पाऊँगा नहीं बना पाऊँगा, बिकॉज टाइम क्या पता ना मिले मुझे उधर। रानी को बुलाए, वो नीचे स्पॉन हो जाती है ना यहाँ पे। एक मिनट, इधर से थोड़ा ढंग से जाना पड़ेगा। यहाँ पे दो तो नहीं, ग्रैंड पर ज़रूर स्पॉन होता है इधर। ओके मिल गया, आजा। स्टन गन फेंक दिया, आजा। एक और बार फेंकी, आजा। एक और बार फेंकी, आजा। ओ वहाँ से कहाँ से आ रही है, मेरे को बता के तो आना चाहिए यार। मैं ऐसे साइड से मैं भूल गया था वैसे तो। आईसीयू तो बोलना चाहिए ना तुम्हें। चल फिर पति भी आएगा अब तेरा, मुझे पता है। यू सी मी ना, मर जाओ फिर। ले की ले ले। अरे भाई तुम लोग पागल हो तुम, पकड़ना भी नहीं आता तुम्हें। भूत के नाम पे लालत हो तुम, भूत के नाम पे लालत है तुम पे। मैं इतने करंट देने में लगाऊं फिर भी आने में लगे, बेइज्जती नहीं लगती, लगता है अभी। मिल गया पीओपी, मिल गया मुझे दोबारा। दोबारा क्या मिल गया, मैंने ही तो फेंका था। ओके यार वो फिर से स्पॉन हो जाएगी, तो मैं क्या करता हूँ, अपनी शॉट गन ले लेता हूँ। गोली तो बुलेट होती है ना।
चलो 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 जल्दी से एक और बार इनको स्टन करके फिर निकलते हैं। हेलो, वेयर आर यू, आई सी यू दादी, नहीं वेयर आर यू, आई सी यू आई सी यू आई सी यू आई सी यू। बाय भाई, इधर ना मिलना कोई, मैं बहुत गुस्सा आया वरना ऐसे अचानक। ओए होए, वेरी गुड वेरी गुड, मैं ये चाह रहा था भाई। देखो ऐसे मेरे इंटरेक्शन बटन काम नहीं करते ना, मुझे बड़ा गुस्सा आता है कसम से। चलो निकलते हैं अब। और इधर कर दो, निकल। ओके दोबारा ले लो। अबे यार ये मैंने नीचे क्यों फेंका कब? अबे वैसे 3 सेकंड अभी हुए नहीं होंगे, फिर भी मुझको भरोसा नहीं है भाई साहब। निकलो। ओ मेरी स्टन गन इधर ही पड़ी है, मैंने ध्यान नहीं दिया उस पर। लाइक अब इधर तो कोई काम होगा नहीं ना अब यहाँ पे, बिकॉज मेरे को सारी चीज़ें मिल चुकी हैं A to Z। बंद कर, एक और बार कर ही देता हूँ स्टन यार, वरना क्या पता भी आ जाए कोई। कौन है, कहाँ से आएगा, कौन कौन आएगा ये भी बताना। आएगा भी कोई, नहीं आएगा। मैं अभी बेफालतू में वो कर रहा हूँ। देखो मैंने आवाज़ करी है, बहुत मेहनत करी है, बार बार मैं अपनी बंदूक पटकने में लगाऊँ, ख़राब हो जाएगी, तुम पैसे नहीं दोगे। मेहनत कर रहा हूँ तुम्हारे लोगों के लिए, तुम्हें इधर ही आके मारेगी तू। के ओ नॉकआउट। लाइक अब सारी चीज़ें मिल ही चुकी हैं, तो अब क्या ही करना है फिर ज़िंदगी में, और क्या चाहिए। मैच करेंगे, आ जाओ। ओके अब ये बस ये जो 3-4 आइटम्स है इधर को फेंक दो। मैं ना एक, ओए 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 यहाँ क्या कर रहा है, यहीं पे है ना? नहीं अरे मेरे को आई में एलिजन टाइप का सा लगा, मेरे को एलिजन हुआ। लाइक इसे फेंको, इसे यार फेंकूँ क्यों, खोल लो बोलो ना, क्या बोलने में लगा हूँ मैं, मेरी हिंदी इंग्लिश दोनों ही ख़राब हो चुकी है लॉकडाउन में घर बैठे बैठे। अरे भैया लगा दो जल्दी। क्यों यार, मेरे को पीसी वर्जन में मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, दैट्स वाई। क्योंकि ना पीसी वर्जन ना इस गेम का वो बहुत सही है, उसमें मतलब वो हैंग नहीं मतलब हैंग नहीं यार, मैं क्या कह रहा हूँ, लाइक उसमें इंटरेक्शन बटन पूरा काम करता है। लाइक इंटरेक्शन बटन तुम्हारा पूरा साथ देता है, कुछ भी मतलब कोई दिक्कत हो ही नहीं सकती। लाइक थोड़ा लेट करता है ना वो, उसमें सब चीज़ें टाइम पे होती हैं। ओ भाई ये आवाज़ मुझे ऐसी आ रही है, तुम्हें भी ऐसी ही आ रही है? कमेंट करके बताना। ओ यार भूल गया, यहाँ से को ढूंढना है, कितने टाइम से मैंने वीडियो नहीं बनाई। ओके आ जाओ तुम। नहीं किसी को नहीं लगी, मारो आजा। पार्ट पार्ट पार्ट, लास्ट शॉट, दैट्स हेडशॉट। ओ यार मेरे को साउंड क्यों आ रही है ऐसी, मैं कान फूट गए क्या मेरे? ओके अब वी आर वेरी नियर। पर ये दीवाना है तेरे पीछे। चलो अपनी डक टेप किधर है? पीसी वर्जन पे तो मैं बहुत अच्छा खेलता हूँ, लाइक विदेट स्लैवेज एलेक्स भी इतना अच्छा नहीं खेलता होगा जितना मैं पीसी पे खेलता हूँ। झूठ नहीं कह रहा भाई, सच कह रहा हूँ, देख लेना। अब तो मैं आउट हूँ ना घर से, मेरा फ़ोन पूरा हीट हो चुका है, फिर भी खेल रहा हूँ पता नहीं क्यों। स्टार्टेड एंड गाइस यार विद दैट फ्लाइंग 3 2 1 3 2 1 गो। चलोगे कल में उड़ोगे या फिर? ओके उड़ गए। ये हेलीकॉप्टर भी टेढ़ा लग रहा है मुझे, पता नहीं कि देखने में इसका एंगल टेढ़ा है।
मैं तुम्हारा खोपड़ा उड़ा के आऊँगा। रुक रुक रुक, अबे नीचे मार के तो जाना। हाँ यार इस साउंड सही में बदल गई। ओके गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो यार कृपया करके लाइक कर दो, ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस देखने को मिले अच्छी वाली। और गाइस यार बाय।